तो सर्दी जुकाम और खांसी हर बदलते मौसम के साथ आने वाली बीमारी है। इसके लिए जितना हो सके उतना गर्म पानी पी लीजिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप अच्छा महसूस करेंगे। इसके अलावा एक कप गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। ये काफ़ी पुराना नुस्खा है।